हेलो गाइस, यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल लुकमान फार्मेसी। आज कुछ हम जो डिस्कस करेंगे कुछ मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि अगर किसी पेशेंट को 2 या 3 दिन से कफ या कोल्ड हो जाता है तो हम उसमें कौन सी मेडिसिन ऐसी यूज कर सकते हैं जो अच्छी मेडिसिन हो, अच्छी कंपनी की हो, जिनका रिजल्ट बेटर हो। तो सबसे पहले एक मेडिसिन आती है सिनारेस्ट। हम इसको यूज कर सकते हैं, इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। और उसके बाद एक टैबलेट आती है सोलविन कोल्ड। सोलवेंट कोल्ड भी हम यूज़ कर सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। और एक मेडिसिन आती है रिकोफास्ट, जो बहुत यूज़ होती है हमारे इंडिया में, बहुत काफ़ी यूज़ होती है, रिकोफास्ट प्लस। उसके बाद एक कन्फ्यूज़न ये रहती है कि सर मुझे खांसी हो रही है 2 दिन से या 3 दिन से, तो पेशेंट से ये पूछना हमारा राइट है कि आपको ड्राई कफ है या स्टूट हमारा है। उस बेस पे हम पेशेंट को दवाइयाँ देते हैं, तो उसमें भी एक कन्फ्यूज़न होती है कि सर अब कैसे पहचान करें, इतनी सारी सिरप रखी हुई